ମୁଁ ଟପିକ୍ ୱାଇଜ୍ ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟ କ୍ରିଏଟ୍ କରିଦେଇଛି, ତମେ ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟକୁ ଯାଇକି ୱାନ୍ ବାଇ ୱାନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିପାରିବ। ଅର୍ ଏଲ୍ସ ପ୍ରତି ଭିଡ଼ିଓର ଡେସ୍କ୍ରିପ୍ସନ୍ରେ ସେଇ ଟପିକ୍ର ପ୍ଲେଲିଷ୍ଟ ଲିଙ୍କ୍ ମଧ୍ୟ ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛି। ହ୍ୟାଲୋ ଷ୍ଟୁଡେଣ୍ଟ, ୱେଲକମ୍ ଟୁ ଲର୍ଣ୍ଣିଂ ସିଏମ୍ସି। ଆଜି ଆମେ ଟ୍ରିଗୋନୋମେଟ୍ରିର ଆଉ କିଛିଟା ଫର୍ମୁଲା ଦେଖିବା, ଯେମିତିକି ଆମେ ଟ୍ରିଗୋନୋମେଟ୍ରିର ସେକେଣ୍ଡ ଏକ୍ସରସାଇଜ୍କୁ ଇଜିଲି କରିପାରିବା। ତ ଦେଖିବା ଗୋଟେ ଫର୍ମୁଲା ଏଇନା, ଯେଉଁଟା ମେ ବି ତମେ ଟେନ୍ଥ ଷ୍ଟାଣ୍ଡାର୍ଡ଼ରେ ପଢ଼ିଥାଇପାର ନା, ସାଇନ୍ ଏ ପ୍ଲସ୍ କସ୍ ଏ ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ୱାନ୍ ପ୍ଲସ୍ ସାଇନ୍ ଟୁ ଏ। ଓକେ, ତ ୟାର ପ୍ରୁଫ୍ ମୁଁ କରିଦେଉଛି। ପ୍ରୁଫ୍ଟା ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟେଣ୍ଟ ମନେ ରଖିବା ପାଇଁ, ଯଦି ବି ତମକୁ କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ ନ ଆସେ କିନ୍ତୁ ମନେ ରଖିବା ପାଇଁ ପ୍ରୁଫ୍ ଜାଣିବା ନିହାତି ଜରୁରୀ। ଏଲ୍ଏଚ୍ଏସ୍କୁ ଦେଖିବା, ଏ ପ୍ଲସ୍ ବିର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଭାବି ନେବା, ତାହେଲେ କେତେ ହେବ, ଏ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ବି ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ଏ ବି। ତ ଆମେ ଜାଣିଛୁ ଆଇଡେଣ୍ଟିଟିରେ ସାଇନ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ପ୍ଲସ୍ କସ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ମୋର କେତେ ହେଇଯାଏ, ୱାନ୍ ହେଇଯାଏ। ଆଇଡେଣ୍ଟିଟିର ଭିଡ଼ିଓ ମୁଁ ଆଇ ବଟନ୍ରେ ଦେଇଦେଉଛି, ଯାଇକି ଦେଖିନେବା ଏଠୁ। ପ୍ଲସ୍ ଇଏ ହେଲା ମୋର ଡବଲ୍ ଡେଙ୍ଗଲ୍ର ଫର୍ମୁଲା, ସାଇନ୍ ଟୁ ଏର ଫର୍ମୁଲା। ସାଇନ୍ ଟୁ ଏର ଫର୍ମୁଲା ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଆଇ ବଟନ୍ରେ ଦେଇଦେଉଛି, ଯେଉଁଠିକି ସାଇନ୍ ଏ କସ୍ ସରି ସାଇନ୍ ଟୁ ଏ କସ୍ ଟୁ ଏ ଟ୍ୟାନ୍ ଟୁ ଏ ସବୁ ଆଭେଲେବଲ୍ ଅଛି। ତ ଇଏ ହେଇଗଲା ମୋର ଫର୍ମୁଲା, ପ୍ରୁଫ୍ ହେଇଗଲା। ତ ଏଇ ଫର୍ମୁଲାକୁ ବେସ୍ କରିକି ଆମେ ବହୁତ କିଛି ଜିନିଷ କରିପାରିବା। ମୁଁ ତମକୁ ଡବଲ୍ ଡେଙ୍ଗଲ୍ରେ କହିଥିଲି, ଏଇ ଯେଉଁ ଜିନିଷ ଅଛି, ଏଇଠି ଏ ଥିଲେ ଏଇଠି ଏ ଥିବ ଆଉ ଏଇଠି ଟୁ ଏ ଥିବ, ସେଇ ସେମ୍ ଜିନିଷକୁ ଯଦି ଆମେ ଚାହିଁବା ଏ ବାଇ ଟୁ କସ୍ ଏ ବାଇ ଟୁର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍କୁ ଲେଖିପାରିବା ୱାନ୍ ପ୍ଲସ୍ ସାଇନ୍ ଏ। ଏଇଠୁ ଆମେ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ଦେଖିଲେ, ଏଇଠି ଏ ଏ ଥିଲେ ଏଇଠି ଟୁ ଏ ରହୁଛି, ଏମିତିଆ ଏଇସବୁ ଲିଙ୍କ୍ ଜାଣିବା ଆମର ବହୁତ ଜରୁରୀ। ତା ଅର୍ଥ ଏଇଠି ଯାହା ଥିବ, ଏଇଠି ସେମ୍ ଜିନିଷ ଥିବ, ତାହେଲେ ତାର ଡବଲ୍ଟା ଏଇଠି ରହିବ, ଏ ବାଇ ଟୁର ଡବଲ୍ କେତେ ଏ, ଠିକ୍ ଅଛି। ତ ନେକ୍ସଟ ଦେଖିବା, ମାଇନସ୍ ଯଦି ଅଛି ତାହେଲେ କ'ଣ ହବ, ତ ଯଦି ପିଲେ ମାଇନସ୍ ଅଛି ତ ଇଏ ମଧ୍ୟ ଠିକ୍ ମାଇନସ୍ ହେଇଯିବ, ମାଇନସ୍ ହେଇଯିବ। ଆଉ ଗୋଟେ ଜିନିଷ ମନେ ରଖ, ପ୍ଲସ୍ ଟୁ ସେକେଣ୍ଡ ଇୟର୍ ବହୁତ କାମ ଦେବ, ଯଦି ମାଇନସ୍ ଥିଲେ ମାଇନସ୍ ହେଉଛି ତାହେଲେ ତମେ ଆମେ କସ୍ ଏ ମାଇନସ୍ ସାଇନ୍ ଏର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍କୁ ମଧ୍ୟ ଠିକ୍ ଏଇ ଜିନିଷ ହିଁ ଲେଖିପାରିବା। ମୁଁ ଏଇଟା କାହିଁକି କହୁଛି, ଏଇଟା ବହୁତ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ, ଏଇ ଦୁଇଟା ଜିନିଷ ଜାଣିବା। କେଉଁ କେଉଁ ଜାଗାରେ ମୋତେ ସାଇନ୍ ଏ ମାଇନସ୍ କସ୍ ଏ ଲେଖିବା ପଡ଼ିବ, ଯଦି କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ରେ ଏହା ଅଛି ତ ତା ଜାଗାରେ ମୁଁ ରିପ୍ଲେସ୍ କରିବି ଏଇଟା, ଅର୍ ଏଇଟା ବି ରିପ୍ଲେସ୍ କଲେ ହେବ। ଜାଗା ଦେଖିକି, ସିଚୁଏସନ୍ ଦେଖିକି, କ୍ୱେଶ୍ଚିନ୍ କେମିତିଆ କ'ଣ କରିକି ମୁଁ କ୍ୟାନ୍ସଲ୍ କରିପାରିବି ସେଗୁଡ଼ାକୁ ଦେଖିକି ଏସବୁ ଜିନିଷ କରାଯାଏ। ଓକେ, ପ୍ରଥମେ କସ୍ ଏ ମାଇନସ୍ ସାଇନ୍ ଏର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ମଧ୍ୟ ଲେଖିପାରିବ, ସାଇନ୍ ଏ ମାଇନସ୍ କସ୍ ଏର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ମଧ୍ୟ ଲେଖିପାରିବ, କାହିଁକି ନା ଫାଇଭ୍ ମାଇନସ୍ ଥ୍ରୀର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଯାହା, ଥ୍ରୀ ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍ର ହୋଲ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ତାହା। ସେଇଥିପାଇଁ ଆମେ କୌଣସି ଜିନିଷର ଯେତେବେଳେ ରୁଟ୍ ବାହାର କରୁ ଆମେ ଲେଖୁ ପ୍ଲସ୍ ଅର୍ ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍ ଲେଖୁ। ଓକେ, ପ୍ଲସ୍ ଅର୍ ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍ ଲେଖୁ। ତ ଏଇ ଯେଉଁ ପ୍ଲସ୍ ଅର୍ ମାଇନସ୍ଟା ଏଇଟା ମ୍ୟାନେଜ୍ କରେ, ଯେମିତିକି ଆଉ ଗୋଟେ ଛୋଟ ଏକ୍ସାମ୍ପଲ୍ ଦେଉଛି ଏଇ ଫାଇଭ୍ ମାଇନସ୍ ଥ୍ରୀ ଆଉ ଥ୍ରୀ ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍ର। ତ ଫାଇଭ୍ ମାଇନସ୍ ଥ୍ରୀ କେତେ ଆସିବ, ଟୁ, ତାର ସ୍କୋୟାର୍ କେତେ, ଫୋର୍। ଇଏ ମଧ୍ୟ ସେ ସେମ୍ ଜିନିଷ ଆସିବ, ଫୋର୍ ହିଁ ଆସିବ। ତା ଅର୍ଥ ଫୋର୍କୁ ଆମେ ଲେଖିପାରିବା, ଫୋର୍ର ରୁଟ୍କୁ ଆମେ କ'ଣ ଲେଖିପାରିବା, ପ୍ଲସ୍ ଅର୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ। ତା ଅର୍ଥ ଟୁ ଗୋଟେ, ମାଇନସ୍ ଟୁ ଗୋଟେ। ଟୁ କେତେବେଳେ ଆସିବ ନା, ଯେତେବେଳେ ଆମେ ଫାଇଭ୍ ମାଇନସ୍ ଥ୍ରୀ କରିବା ସେତେବେଳେ ଟୁ ଆସିବ, ମାଇନସ୍ ଟୁ କେତେବେଳେ ଆସିବ, ଥ୍ରୀ ମାଇନସ୍ ଫାଇଭ୍ ଯେତେବେଳେ କରିବା ସେତେବେଳେ ମାଇନସ୍ ଟୁ ଆସିବ। ଓକେ, ମୁଁ ଭାବୁଛି ଜିନିଷଟା କ୍ଲିଅର୍ ହେଇଯାଇଥିବ କନ୍ସେପ୍ଟଟା। ତ ନେକ୍ସଟ ଆମେ ଦେଖିବା ବେଲେ କସ୍ ଟୁ ଏର ଫର୍ମୁଲାକୁ ନେଇକି କିଛିଟା ଜିନିଷ ଆମେ ଜାଣିବା ନା, ୱି ନୋ କସ୍ ଟୁ ଏ କେତେ ପିଲେ ନା, ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ ଟୁ ସାଇନ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଏ। କସ୍ ଟୁ ଏର ଚାରିଟା ଫର୍ମୁଲା ଅଛି, ମୁଁ ଅଲରେଡ଼ି ଏଇ ଭିଡ଼ିଓର ଆଇ ବଟନ୍ରେ ଦେଇଦେଇଛି ଡବଲ୍ ଫର୍ମୁଲା ଅର୍ ଡବଲ୍ ଡେଙ୍ଗଲ୍ ଯେଉଁଟା ଆମେ କହୁ। ତ ଆକୁ ଯଦି ମୁଁ ଟିକେ ଏପଟ ସେପଟ କରିବି, ଇଏ ମାଇନସ୍ ଅଛି ଆକୁ ଏପଟ ନେଇ ଆସିବା ପ୍ଲସ୍ ହେଇଯିବ, କସ୍ ଟୁ ଏପଟୁ ଅଛି ସେପଟକୁ ଯଦି ଯିବ ସେ ମାଇନସ୍ ହେଇଯିବ। ତାପରେ ସାଇନ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଏ କେତେ ହେଲା, ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ କସ୍ ଟୁ ଏ, ଏ ଟୁଟା ଏପଟେ ନେଇ ଆସିବି ବାଇ ଟୁ। ଇଏ ବି ଗୋଟେ ଇମ୍ପୋର୍ଟାଣ୍ଟ ଫର୍ମୁଲା, ଏଗେନ୍ ସାଇନ୍ ଏ ମାନେ କେତେ ହେବ, ପ୍ଲସ୍ ଅର୍ ମାଇନସ୍ ରୁଟ୍ ଅଫ୍ ୱାନ୍ ମାଇନସ୍ କସ୍ ଟୁ ଏ ଡିଭାଇଡେଡ୍ ବାଇ ଟୁ। ଠିକ୍ ଠିକ୍ ସେମିତିଆ କସ୍ ଟୁ ଏର ଆଉ ଗୋଟେ ଫର୍ମୁଲା କେତେ ପିଲେ ଆମର ନା, ଟୁ କସ୍ ସ୍କୋୟାର୍ ଏ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍। ତାହେଲେ ମୁଁ କ'ଣ କରିବି ନା, ଯେଉଁ ମାଇନସ୍ ୱାନ୍ ଅଛି ତାକୁ ଏପଟ ନେଇ ଆସିବି ତ ସେ ପ୍ଲସ୍ ହେଇଯିବ, ଆଉ ଯେଉଁ ଟୁ ମୋର ଏଇଠି ଡିଭାଇଡ୍ ହେଇକି ଅଛି ତାକୁ ଏପଟେ ନେଇ ଆସିବି, ଆଉ ଏଲ୍ଏଚ୍ଏସ୍କୁ ଆର୍ଏଚ୍ଏସ୍ରେ ଲେଖିଦେଉଛି, ଆର୍ଏଚ୍ଏସ୍କୁ ଏଲ୍ଏଚ୍ଏସ୍ରେ ଲେଖିଦେଉଛି। ତ ଇଏ କେତେ ଯିବ, ୱାନ୍ ପ୍ଲସ୍ କସ୍ ଟୁ ଏ ଇକ୍ୱାଲ୍ସ ଟୁ ଦିସ୍, ଆଉ ଏ ଯେଉଁ ଦିସ୍ ଅଛି ଏଇଟା
आर टू को सेपटे नहीं जी ओके ताले ये मध्ये गोटे फर्मुला जमी ये गोटे फर्मुला तो कस ए बर्तमान के प्लस और माइनस रुट वन प्लस कस टू ए डिवाइडेड बाय टू ये मध्ये गोटे फर्मुला तो ये जो दीटा जिनस देखिले ये गोटे जिनस मार्क कले प्लस और माइनस अच्छे कौन पाई प्लस और माइनस आम नौ ना साइन ए एंगल जो अच्छी ए ए एंगल जो क्वाड्रेंट थी साइन टा से हिसाब से पॉजिटिव कि नेगेटिव हम से आम प्लस और माइनस नौ जो क्वाड्रेंट थी से हिसाब से प्लस और माइनस आसव तो ये रिगार्डिंग आम क्वेश्चन भी डिस्कस करवा पूर्व देखीदा तो हमें टेन ए के दिजा देख बिले मान ये इक्वेशन वन ये इक्वेशन टू इक्वेशन वन डिवाइडेड बाय इक्वेशन टू कले कौन हम साइन ए बाय कॉस ए इक्वल्स टू एपटे के ना प्लस और माइनस साइन ए के वन माइनस कॉस टू ए डिवाइडेड बाय टू अगेन कॉस ए आसी रूट ऑफ 1 प्लस cos 2a डिवाइडेड बाय 2 तो जो 2 2 अछि ए दि जन कटी जबे अंडर द रूट अछि दि जन राको कटी गले तो फाइनली मु केते पाइले ना दैट इंप्लाइज sin a बाय cos a माने हमर tan a अब ये मोर एकासे तो लिखि दिबी 1 माइनस cos 2a डिवाइडेड बाय 1 प्लस cos 2a विथ प्लस और माइनस एटि मध्ये से सेम रीजन प्लस और माइनस रो से एका रूल ना एंगल ए जो क्वाड्रेंट थिबो से हिसाब रे 10 टा पॉजिटिव कि नेगेटिव हबो तो हम से हिसाब रे थरी कि पॉजिटिव नेगेटिव चूज करबा एएसटीसी रूल को नहीं कि ओके तो जो कांसेप्ट आमे डिस्कस करथले कि फार्मूला को देखि कि आमे गोटे जिंस कांसेप्ट क्लियर हे परबा गोटे जिंस जानि परबा जे एठी जदी ए अछि ताले ए जो एंगल टा एडा खाली एंगल एंगल ऊपर कथा बाकी sin cos 1 minus 2 सब रूट प्लस और माइनस सब एकर हबो खाली आम देखा एंगल एंगल सहित कौन रिलेशन अच्छे ये जो एंगल अच्छी तार डबल एंगल ये अच्छे तार से मुझे ए बाय टू करदेवि तो ये खाली ए ही जदि ये मुझ फोर ए करदेवि तो ये के एट ए ही तार डबल हो जिनसा मन रखे बिले ओके तो से हिसाब से तुम सैन ए बाय टू रैल्यू भी बाहर कर सैन टू ए रैल्यू भी इन टर्म्स अफ कस तुम बाहर कर पार्ब तो यही सब जिनस मोर कौट यूज हुए तो बर्तमान आम देखा साइन 22 हाफ डिग्री एंड कॉस 22 हाफ डिग्री तो ये जो फॉर्मूला हमर अछि कोन ना साइन ए मोर केते आसी पिले ना 1 माइनस कॉस 2a डिवाइडेड बाय 2 अंडर रूट प्लस और माइनस तो मु बर्तन देखिबी साइन 22 हाफ डिग्री तो एठी जो एंगल अछि एठी जदी 22 हाफ रहूछि तार डबल केते 45 तो एई जगह रे मोर रहइबो 45 डिग्री आ 45 डिग्री तो वैल्यू हम जानि छै कॉस रो ताले एटा कोन हला फार्मूला ना प्लस और माइनस 1 माइनस कॉस 45 डिग्री बाय 2 रो होल स्क्वायर रूट 1 माइनस कॉस 45 मोर 1 बाय रूट 2 बाय 2 रो होल रूट केते आसला पुड़ी रूट 2 एपट पड़ेला रूट 2 माइनस 1 बाय 2 रूट 2 तापर मु कोन करूची ना एठी एई रूट भितरे ही तळो ऊपर रूट 2 मल्टीप्लाई कर देली तळे मध्ये ऊपर मध्ये न्यूमरेटर रे भी डिनोमिनेटर रे भी तो कोन आसला ये जदी एठी मल्टीप्लाई हो जइबो 2 माइनस रूट 2 बाय ये हे गला हमर 4 प्लस और माइनस 2 माइनस रूट 2 रो रूट 4 रूट केते 2 तो ये होला मोर आंसर फाइनल आगो ब्रैकेट दे दियो तो वर्तमान मु देखिब जे sin 22 हाफ एएसटी से अनुसार 22 हाफ फर्स्ट क्वाड्रेंट रहू छी जोठी ए बोली के हम जागो कहू जोठी की सब तक एंगल जहा भी एंगल रहिबे ट्रिगोनोमेट्री पई से माने पॉजिटिव वैल्यू ही देबे तार्थ एठी जेति की एंगल अछंती समस्ते जे कोन से ट्रिगोनोमेट्री sin cos cosec सह आसीले से पॉजिटिव देबे तार्थ sin 22 हाफ डिग्री मध्य पॉजिटिव हेबा दरकार ताले मु आउ प्लस और माइनस देबी ने डायरेक्ट प्लस ही देबी ओके यदि ए एंगल ना मोर यदि ए क्वाड्रेंट रे थांता ताले मु नेगेटिव साइन दे थांते राइट तो सेमतिया तमे निजे कॉस 22 हाफ डिग्री मध्य डिटरमाइन करि परिबो तो भाबिने से तमरो होमवर्क रहला कॉस 22 हाफ किछ नै खाली टू प्लस लागि जइबो प्रीवियस वीडियो रे हम साइन 18 डिग्री कॉस 18 डिग्री बाहर करथिले सेम जिंस भितरे जो प्लस थिवो माइनस हो जाउथो नले माइनस टा प्लस जो साइन कॉस रो ये गोटे
यूनिक रिलेशनशिप ओके। वर्तमान देखिबा हम पिले कि गोटे जहाँ भी साइन और कॉस रो थान दो एंगल जो समान अच्छा से मैं केमी आइदर ओनली साइन और ओनली कॉस रे कन्वर्ट करी परिबा हला तार थो ये जिनसा मोर सेकेंड इयर बहुत काम को आसीबो मुझे गोटे जिनस कही रखुची आम मन करना कॉस थीटा जदि आम बाहर करवा से कौन आम बी बाई एच तार थो गोटे राइट एंगल ट्राइंगल रे ये है मोर 90 डिग्री तो 90 डिग्री सामने जी अच्छे से है एच आउ जो थीटा मन कर थीटा विषय से मत कहला थीटा सामने जी अच्छे से पी आज बड़ीगला से है बी कॉस थीटा मान है बी आउ एच रो रेशियो बी बाय एच तार थो बी रो लेंथ ए जो साइड अच्छी तार लेंथ तार दैर्घ्य केते अच्छी डिवाइडेड बाय कर्ण हाइपोटेन्यूस रो दैर्घ्य लेंथ टा केते अच्छी से जहा आसीबो से हला ती तो सेमते कॉस 45 डिग्री जदि हम कहिबा तार से मते बी बाय एच हो तो हम डायग्राम ते तैयार कर देबा बाय द वे तुम जानि छो 1 बाय रूट 2 हुए कॉस 45 डिग्री केमिति हला मु तुमको देखु जेठी तो मन कर मान्य ये हला से 45 डिग्री ये हला 90 डिग्री तार तो गोटे ट्राइंगल रो तीनटा एंगल रो समेशन केते 180 डिग्री तो ये मते बाध्य रे 45 डिग्री हेथिबो तार तो दी जों जति 45 डिग्री हेले एईटा जति के आसीबो ये मते ठीक सेति के आसीबो मन कर ये एक्स ताले ये भी एक्स आसीबो आउ आमे जानि छे एठी मोर पी एंड बी बोथ आमे एक्स बोली कि नेचू जहा भी एक्स हो जहा भी हो ये 5 मीटर हो कि सेंटीमीटर हो ए दी जों समान ही हेबे काही एंगल समान अछि तार तो x² + x² = x² और 2x² = x² और h इक्वल टू केते हो पिले रूट 2x² और रूट 2x हो मोर h ताहले एई टर्म बर्तन मु लिखि दोची तो ये मोर केते आसला रूट 2x आसीबो यार लेंथ ओके x टर्म कोन पाइ नै छी देखो पिले x कोन मु जानिनि किंतु जहा एटा जति के हो ये भी ठीक सेति के हो कानी दीटा एंगल इक्वल अछने समद्विबाहु त्रिभुज आइसोस्केल ट्रायंगल तमे सब जानिथिबो 10th स्टैंडर्ड रे पढ़िथिबो ताले वर्तमान देखा cos 45 मोर कोन आसीबो ना 45 सामने रे जे होसे सेला p तो मते दरकार cos पे दरकार b तो b माने एटा केते ना x डिवाइडेड बाय h केते √2x कैंसिल आउ 1/√2 सेम जे sin 45 मते ठीक से प्रोसीजर रे 1/√2 आसे तो वर्तमान आमे जीवा जो टॉपिक विषय मु एने कहूथिली कि जदि sin आउ cos रो सेम एंगल मिसि कि अछंती ताको हमें गोटे टर्म रे केमते एक्सप्रेस करिवे माननीय sin थीटा प्लस cos थीटा छ एटा दीदीटा sin और cos रो छथि आंकु मु चाहू छ गोटे इथरे कन्वर्ट करिया पे एटा बहुत हमरो दरकार होए प्लस 2 सेकंड ईयर रे मध्य प्लस 2 फर्स्ट ईयर रो जो हमरो मैक्सिमम मिनिमा काडिबा मैक्सिमम मिनिमम वैल्यू बाहर करिवा एक्सप्रेशन रो सेकंड एक्सरसाइज रो छ सेथि भी हमें आकु डिस्कस करिवा तो मु का कहली √2 मल्टीप्लाई √2 डिवाइड कर देली का सह जहां मते से देई छ ओके जो माने एना बुझी पा न लास्ट शेष आड़ को श्योर बुझी जिवो मु ऊपर रूट टू को बाहर रखे देली आ जो तळे जो रूट टू अछि ताको ब्रैकेट भीतर को नै जिबी तो ये जिवो 1/√2 sin थीटा प्लस 1/√2 cos थीटा ताले कोन हला √2 तो ये मोर केते ना cos पाई बाय 4 जोटा 45 डिग्री जस्ट डिस्कस करछे इनटू ये हला मोर sin थीटा सिमते आकु मु लिखि परबि ना नै sin पाई बाय 4 sin 45 डिग्री वर्तमान कोन करबि कि सजाइ देबे ना sin थीटा इनटू cos पाई बाय 4 प्लस cos थीटा इनटू sin पाई बाय 4 ए जो ब्रैकेट भितरे देखु छ एटा तुम कहा पर देखा गला कंपाउंड एंगल sin a + b रो फार्मूला ऑलरेडी आमे वीडियो बने सारी छ तो sin a cos b + cos a sin b तार्थ मु थीटा को पिले एठी ए बोली के यदि कंसीडर करूची देन पाई बाय 4 मोर बी बोली के कंसीडर करूची ताले एटा कहा रो फार्मूला आसी गला ना ये पड़ा आसीला फार्मूला sin √2 टा अछि बारे ए हला थीटा + बी हला मोर पाई बाय 4 तो कोन हला एटु देखो sin थीटा + cos थीटा को मु कोन कहली खाली sin रे एक्सप्रेस कर देली बुझेला जिसटा कोन आकु तुम चाहिबो जदि खाली cos रे मते एक्सप्रेस करी पारिबो ओके केमि दिया ए लाइन ए उठ गुटे लाइन मु कर दो छी ना √2 cos एडा कोन होबो आमे जानि छु sin थीटा को मु लिखि परबि ना नै cos
पाई बाय टू माइनस थीटा लिखी पारि तो सैन ये टोटाल थीटा बोली भाग दिव ताल के हम पाई बाय टू माइनस ये टोटाल थीटा टू टोटाल पूरा केते ना थीटा माइनस पाई बाय फोर सॉरी थीटा प्लस पाई बाय फोर ताल कहला ना कॉस पाई बाय टू माइनस पाई बाय फोर केते हिजबो ओनली पाई बाय फोर तापरे माइनस थीटा इमती आम लिखी पारिबा और जदि चाहिबो एउठु भी चेंज करि पारिबो ए जो 1 बाय रूट टू अछि ताको आमे एठी कॉस पाई बाय फोर न लिखी कि साइन पाई बाय फोर लिख देबा आ ए जो 1 बाय रूट टू अछि ताको एठी साइन पाई बाय फोर न लिखी कि कॉस पाई बाय फोर जदि लिखि देबा तो मु कोन कहली जो कॉस थिला से साइन साइन कॉस चेंज कर देली माने कॉस पाई बाय फोर जगह साइन पाई बाय फोर लिख देली साइन पाई बाय फोर जगह कॉस पाई फोर पाई बाय फोर लिख देली से एक कथा तो ये कह गला ना कॉस ए कॉस बी प्लस साइन ए साइन बी जे कहार फॉर्मूला ना रूट टू रहला कॉस ए माइनस बी रा फॉर्मूला तो थीटा माइनस पाई बाय फोर बर्तमान क्वेश्चन आसीबो ना सर आपण थरे कहले कॉस पाई बाय फोर माइनस थीटा आसीबो आकु सॉल्व करले पुनी कहउछन आकु सॉल्व करले ठीक आसीबो एक कथा केमतिया ना देखो कॉस थीटा माइनस फोर जो अच्छी मु माइनस कमन नहीं जी कह ना पाई बाय फोर माइनस थीटा हम है कह ना कॉस मु जानी कॉस माइनस थीटा इक्वल टू कॉस थीटा तथा ये कॉस पाई बाय फोर माइनस थीटा से एक कथा माइनस कमन नहीं गले कहीं कॉस रो नेगेटिव एंगल मोर पॉजिटिव एंगल से मैथमेटिक्स रो ये गोटे बढ़िया जिनस पे मत बहुत भल लगे ये तुम वन्स गोटे जिनस प्रूव हो गला आ से ठीक रे प्रूव होई छी तमे ताकू जेमितिया गोळे घांटी की बाहर करो से सेम रिजल्ट हे से दो तो ए जो जिंसो रे एठी पके देबो ये जहा ये तहा पिले किछ अलगा नै हला खाली माइनस ता कॉमन कर देले ये जेबो आ एठू माइनस कॉमन कर देले हम एठी से पहुंच जेबो काहे कि ना कॉस माइनस एंगल इक्वल टू कॉस सेही एंगल आ ये माइनस आ दरकार नै बाहर को आसीबो नै जोटा साइन रे एठी बाहर को आसे एठी आसीबो नाही राइट तो नेक्स्ट देखिबा पिले हमे पीरियोडिसिटी ऑफ ट्रिगोनोमेट्री फंक्शन ओके तो ट्रिगोनोमेट्री फंक्शन माने हम जो साइन थीटा कॉस थीटा सब अच्छा बर्तमान देखिए पीरियडिसिटी कौन तो पीले स्कूल रे आमर कौन हुए गोटे पीरियड फिक्स हुए जो फर्स्ट पीरियड मैथमेटिक्स हला कि फिजिक्स हला कि केमिस्ट्री हला कि टेन्थ रे तुम साइंस इंग्लीश हिस्ट्री जियोग्राफी पढ़ुल तो जेकोसी पीरियड आम पिक करके देखा टाइम टेबुल रु तार टाइम ड्यूरेसन से एका थी फर्स्ट पीरियड जदि 45 मिनिट्स कि 1 आवर तो सेकेंड पीरियड मध्य से 45 मिनिट्स और 1 आवर थिबो जहां भी हमरो फर्स्ट पीरियड थिबो तो पीरियड माने कोन गुटे इंटरवल गुटे रेगुलर इंटरवल इंटरवल माने कोन ना इंटरवल माने हला जेंते हम तो मूवी देखु जो थिएटर रे जाई कि सेठ गुटे इंटरवल रहउ छी मूवी रो ठीक मजा मजी टाइम रे तुम गुटे 5 10 मिनिट ब्रेक दिया हो छी चा नाश्ता करिवा पे तो सेमितिया इंटरवल हला क्लास रे भी हमरो रुहे किंतु सेटा कोन रेगुलर इंटरवल थाए सेम टाइम ड्यूरेशन रो इंटरवल थाए फर्स्ट पीरियड जदि 1 आवर अछि ताले अप टू लंच जाय तमरो सेही क्लास रो सब 1 आवर ही थिबो तार्थ सेम टाइम इंटरवल को हमें पीरियडिसिटी कहू हेले ट्रिगोनोमेट्री रे तो तांगरो टाइम नाही साइन कॉस पे टाइम अछि साइन कॉस ए समस्त पे एंगल अछि तो एठी हम देखिबा जे जो पीरियड क्रिएट होउछि साइन कॉस 10 एमानंग पे सीए केते आउछि केते एंगल आउछि ता अर्थ ताको बतन मु आउ टिके सरल कर दउछि टिके सिंपल कर दउछि ना मु कहउछि जे साइन 30 डिग्री केते आसला ना हाफ आसला ताहले अगेन साइन रो को एंगल हाफ आसिबो केते पीरियड रे आसिबो माने पीरियड माने कोन एठी एंगल केते एंगल एक्स्ट्रा ऐड करले मते अगेन हाफ आसिबो देखिबा केते आउछि ना अगेन मु देखिलि चार्ट रे मोरो 150 डिग्री करले मते हाफ आउछि अगेन कोठे हाफ आउछि ना साइन 390 डिग्री रे मोर अगेन हाफ आउछि ओके राइट तो माइनस हाफ को हमें उठी लिखिबानी काहे साइन 210 डिग्री माइनस हाफ आसे नो डाउट किंतु हमें माइनस हाफ को देखिबानी हमें हाफ ऊपर चल छे को जगह रे साइन रो वैल्यू हाफ आउछि तो मु इटी देखिली जे 30 डिग्री रे 120 डिग्री ऐड करले मते सेम वैल्यू आउछि बुझेला मते कोन आउछि सेम वैल्यू आउछि किंतु ता पर 120 डिग्री ऐड करले बुझिबा जो कोन कहू जे 30 डिग्री रे 120 ऐड करली केते आसला 150 डिग्री आसला
पुणि 150 रे 120 एड कली से 270 डिग्री आसला बट एठी 390 डिग्री अछि ताथ मु देखिली जे 120 डिग्री एड कले रिपीट होउछि एठी किंतु एठी होनी 30 डिग्री रे 120 एड कले मते सेम हाफ आउछि बट 150 रे अगेन 120 एड कले हाफ आसुनी ताथ 120 एड कले पीरियडिसिटी क्रिएट हो नाही कोठी क्रिएट होउछि एठी एग्जैक्ट क्रिएट होउछि केते नाइट मु को करछि प्लस 360 डिग्री करछि तारथ साइन फंक्शन रो पीरियडिसिटी हला 360 डिग्री और 2 पाई ओके पीरियडिसिटी ऑफ साइन मु कहि दिले जेतो डायरेक्ट लिखिबो इमिटे साइन आ खाली लिखिबो माने एस आई एन ई साइन रो रेसिप्रोकल के कोसेकंट जाको कि तुम कोसेक बोली को is 2 pi hala simtiya cos ko ame leku cosine and sec jota tar original na hala second ye madhya 2 pi mane gote round 2 pi mane gote round pura simtiya tan and or tangent na right tangent and cotangent cotangent mane cot ye hala pi hc jodi dekhibo eti jaha angle achi सेठ मुझे मन कर मु 180 ऐड कर देबी एठ जो एंगल अछि 30 अछि 180 जदि ऐड कर देबी से एठ आसी पहुचबो तो एठ जदि 10 30 पॉजिटिव आसीबो जेतु ये हला मोर कोन फर्स्ट क्वाड्रेंट आ एठ मध्य ए जो एंगल ता 180 ऐड हे कि आसीला से कते जइबो 210 हिजबो 10 210 डिग्री ए मध्य पॉजिटिव आसीबो काहे कि ए थर्ड क्वाड्रेंट हला 10 आउ कोट पई पॉजिटिव क्वाड्रेंट राइट ता इले यार अर्थटा कोन इना देखिबा या अर्थ हला पिले या माने कोन ना sin थीटा जति के आसीबो मोर sin 2 पाई माने कोन 360 डिग्री 2 पाई माने कते 360 डिग्री पाई माने 180 डिग्री तो मोर sin 2 पाई प्लस थीटा मध्ये ठीक से ठीक आसीबो अगेन मु कोन करछि देखो ना थीटा रे 2 पाई ऐड कर दी छी तो मु कोन करबी अगेन ए जो एंगल अछि 2 पाई प्लस थीटा सेठ पूरी 2 पाई ऐड कर देबी तो से केते आसीबो 4 पाई प्लस थीटा तो सो ऑन एंड सो ऑन चलला हो गया कोसेक पाई भी ठीक से है कॉस कोन ना कॉस रो पीरियडिसिटी 2 पाई तार तो कॉस थीटा जति के आसीबो से थीटा रे 2 पाई ऐड कर देले मधे सेही वैल्यू सेम वैल्यू मु पाईबी सेमिता अगेन मु ऐड कर देली 2 पाई से सेम वैल्यू पाइबी चलला सेमिते 10 पाई कोन ना 10 थीटा जति के आसीबो 10 पाई प्लस थीटा मध्ये ठीक सेति के आसीबो 10 2 पाई प्लस थीटा मध्ये ठीक सेति के आसीबो से चल लेंथ बुझला येला हमर पीरियडिसिटी तो वर्तमान ट्रिगोनोमेट्री रो सेकंड एक्सरसाइज पई आ कोनसी फार्मूला मु भाबु छी बाकी नाही आमे डायरेक्ट नेक्स्ट वीडियो रे डिस्कस कर परबा सेकंड एक्सरसाइज 1 बाय 1 सब तक क्वेश्चन मु करबी आ तम काम होला तमे ताकू बसी घरे प्रैक्टिस करबो तो ताले पिले जदि ए वीडियो टा भल लागिला प्लीज लाइक करो चैनल को सब्सक्राइब करो जहां भी किसी डाउट अछि तळे कमेंट सेक्शन रे कमेंट करो तळे डिस्क्रिप्शन रे ट्रिगोनोमेट्री रो प्लेलिस्ट रो लिंक अछि विथ व्हाट्सएप नंबर अछि टेलीग्राम चैनल रो लिंक अछि सब जगह जाय सब्सक्राइब करिनियो एवं जहां किसी डाउट होछि व्हाट्सएप रे पचारी पारो टेलीग्राम रे पचारी पारो कोथि पचारी पारो किंतु पचारो जहां भी डाउट अछि पचारो ओके तो नेक्स्ट वीडियो आसीबा जाय पढ़ा पढ़ी करो सब फार्मूला को मुखस्थ करके रख को फार्मूला केमिते मन रहबो तार ट्रिक मधे मु कहि दिछि ओके तो टिल देन एंजॉय करो पढ़ा पढ़ी करो थैंक यू फॉर वाचिंग लर्निंग सीएमसी बाय बाय।